हाय, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब आपके पास है होम क्लीनिंग का एक स्मार्ट तरीका, यूरेका फोर्ब्स का सुपर क्लीन। अब आपके आलीशान घर का इंटीरियर रहेगा टॉप क्लास, फर्नीचर रहेगा स्मार्ट क्लास और अपहोल्स्ट्री एकदम हाई क्लास, क्योंकि आपकी मेहनत से बनाए घर पर अब धूल नहीं चढ़ेगी। सारी डस्ट को चुटकियों में छू करने में आपकी मदद करेगा यूरेका फोर्ब्स का सुपर क्लीन। ये अपने अनोखे तकनीक से आपके घर को धूल और डस्ट माइट से रखे एकदम फ्री, जिससे आप और आपका परिवार रहेगा हेल्दी एंड हैप्पी। तो फिर चलिए जानकारी लेते हैं इस स्टाइलिश, मल्टीपर्पज एंड पावरफुल वैक्यूम क्लीनर की। सुपर क्लीन को इस्तेमाल करने से पहले मैनुअल इंस्ट्रक्शंस को ध्यान से पढ़ें और फॉलो करें। वारंटी कार्ड में अपनी डिटेल्स भरकर हमें मेल करें या 1860261177 पर कॉल कर अपनी डिटेल्स रजिस्टर करें। सुपर क्लीन में फिट है 800 वॉट्स की मोटर जो दे 1600 mm का सक्शन पावर। इसमें ब्लोअर फंक्शन भी मौजूद है। इसमें है 5 मीटर लॉन्ग पावर कॉर्ड विच विल हेल्प यू टू क्लीन योर हाउस इजीली। इट कैन ऑल्सो क्लीन योर कार। सुपर क्लीन की बॉडी सुपीरियर ग्रेड ABS प्लास्टिक से बनाई है, जिस पे यहाँ लगा है सक्शन एंड और यहाँ है ब्लोअर एंड। सक्शन के लिए एसेसरीज में है फ्लोर कम कारपेट ब्रश, अपहोल्स्ट्री क्लीनर, मल्टीपर्पज ब्रश, क्रिवाइज नोजल और ब्लोअर एंड में इस्तेमाल किए जाने वाली एसेसरीज हैं क्रिवाइज नोजल। ये पिवोट होज मजबूत होने के साथ साथ फ्लेक्सिबल भी है। यह है एक्सटेंशन ट्यूब्स जो आपकी सीलिंग, सोफे के पीछे का हिस्सा जैसी मुश्किल जगहों को बिना झुके स्ट्रेच किए भी क्लीन करने में मदद करता है। चलिए देखते हैं सुपर क्लीन को इस्तेमाल करने का तरीका। पहले होस पाइप को सक्शन एंड में लगाइए। एक्सटेंशन ट्यूब को होस पाइप के साथ जोड़िए और फिर जरूरत अनुसार अटैचमेंट लगाएं। अब प्लग को पावर सॉकेट में लगाकर स्विच ऑन कीजिए। इस पावर ऑन ऑफ बटन को दबाते ही आपका सुपर क्लीन सफाई करने के लिए तैयार हो जाएगा। यह है फ्लोर कम कारपेट ब्रश, कारपेट्स और फ्लोर की सफाई के लिए एकदम परफेक्ट। फ्लोर ब्रश के ये कार्बन कोटेड इलेक्ट्रोस्टैटिक फाइबर्स धूल को खींच लेते हैं और टाइल्स, वुडन, ग्रेनाइट या मार्बल के फ्लोर की बेहतरीन सफाई करते हैं। इस बटन को दबाते ही ये कार्बन फाइबर्स अंदर चले जाते हैं और ये कारपेट ब्रश में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसमें नायलॉन स्ट्रिप्स लगे हैं जो कारपेट धूलीसर मैट्स में फंसी बारीक धूल को भी खींच लेते हैं। ये मल्टीपर्पज ब्रश है। इससे आप फोटो फ्रेम्स, फर्नीचर सेट, डेकोरेटिव आइटम्स, लैम्प शेड्स, आर्टिफिशियल फूल, इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस जैसे इक्विपमेंट्स की सफाइयाँ आसानी से कर सकते हैं। ये है क्रिवाइज नोजल। इससे आप कैबिनेट्स, कबर्ड्स, लाइब्रेरी, विंडो रेल्स, दीवारों के कोने जैसी जगहें आसानी से साफ कर सकते हैं। ये मुश्किल से मुश्किल कॉर्नर्स पर आसानी से पहुंचकर धूल खींच लेता है। ये है अपहोल्स्ट्री क्लीनर। इसकी नायलॉन स्ट्रिप्स नाजुक अपहोल्स्ट्री और लिनन को बिना नुकसान पहुंचाए साफ करती है। इसका इस्तेमाल सोफा, कर्टन्स, पिलोज और बेडशीट्स की सतह पर किया जाता है। आइए हम आपको दिखाते हैं इस साफ दिखने वाले सोफे पे कितनी धूल जमी है। इस सफेद कपड़े को होस पाइप और अपहोल्स्ट्री क्लीनर के बीच में रखिए और अब हम इस सोफे को साफ करते हैं। ये देखिए इस साफ दिखने वाले सोफे में कितनी धूल छुपी हुई है। अब देखते हैं ब्लोअर फंक्शन इस्तेमाल करने का तरीका। पहले वैक्यूम क्लीनर को स्विच ऑफ कीजिए। ब्लोअर अडेप्टर को अब इससे जोड़ दीजिए। फिर होस पाइप को सक्शन एंड से निकालकर ब्लोअर एंड में फिट कीजिए। अब इस पर रिवाइज नोजल जोड़िए और आप कबर्ड के पीछे से या बेड के नीचे से धूल, गंदगियों को ब्लो कर सकते हैं।
इसे आप बलून्स भी ब्लो कर सकते हैं। सुपर क्लीन को इस्तेमाल करने के लिए कुछ खास चीज़ों का ख्याल रखें। पावर कॉर्ड से मशीन को ना खींचें। वायर या मशीन डैमेज हो जाए तो उसका इस्तेमाल ना करें। इसे किसी भी तरीके की ज्वलनशील वस्तु जैसे कि माचिस की तीलियां या सिगरेट के टुकड़े को साफ करने के लिए इस्तेमाल ना करें। मशीन के सक्शन ट्यूब को शरीर के हिस्सों पर इस्तेमाल ना करें, खासकर कानों और आंखों से दूर रखें। साफ करने से पहले स्विच ऑफ कीजिए और प्लग सॉकेट से निकाल लीजिए। मुझे यकीन है कि अब से अपने घर को साफ, स्वच्छ और कीटाणु मुक्त रखने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि अब आपके पास है यूरेका फोर्ब्स का सुपर क्लीन वैक्यूम क्लीनर। अगर आपको किसी भी तरह की सहायता की जरूरत हो तो कॉल करें 18602-661177 पर या फिर ईमेल करें customercare@eurekaforbes.co.in पर। Audio Jungle.